अस्सलाम वालेकुम जी। यू डिजिटल के साथ मैं हूं मोहम्मद वैस। और पंजाब में सैलाब की तबाहकारियाँ जो हैं वो जारी हैं। दरिया रावी समेत दरिया सतलुज और दरिया चिनाब और दीगर जो पंजाब के दरिया हैं उनमें तुग़यानी है। और दरिया रावी के आसपास की जो बस्तियां हैं, जो करीबी इलाके हैं, वो मुकम्मल तौर पर ज़ेर आब आ चुके हैं। मेरा कैमरामैन बाकिर अगर दिखाए तो आप ये पीछे देख सकते हैं, घर जो हैं वो दो दो मंजिला घर पानी के अंदर डूबे हुए हैं। यहाँ से जो मुतासरीन हैं उनको निकाल कर आर्जी जो कैंप्स बनाए गए हैं वहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया। आप इस टाइम देख सकते हैं, अहले इलाका के मुताबिक कल की निस्बत आज जो है वो पानी 2 से 3 फीट तक नीचे आया है। इसके साथ साथ ये आप पीछे देख सकते हैं, ये जो झाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, ये दरिया रावी का बेल्ट है। यहाँ से जो है वो बंद टूटने की वजह से ये करीब जहाँ 700 से 800 घर जो थे इस ब्लॉक के, वो मुकम्मल तौर पर ज़ेर आब आ चुके हैं। लोगों ने यहाँ से नकल मकानी की, जल्दी में निकले, लोगों का सामान भी अंदर रह गया और लोगों की मुख्तलिफ़ कहानियाँ भी हैं। हमारे साथ शहरी मौजूद हैं। आपके टाइम का बहुत शुक्रिया। मुझे बताएं, आपने जिस तरह बताया कि सामने आपका जी घर सर। है, जी सर जी। तो क्या सूरत हाल है, क्या अरे निकाल पाए? भाई, आज तो हमने कोई चीज़ नहीं निकाला। मैंने आपको कल भी बताया था। आज मैं आपको अपने ब्लॉक में लेके आया हूँ कि ताकि हम आपको अपना मकान दिखाएं। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कोई 2-2 फुट घर ना नज़र आने लग गए हैं। लेकिन अल्लाह पाक का शुक्र है, हो जाएगा। जिस घर में जो है पड़ा हुआ है बेटी का, वो भी हल्का सा नज़र आने लग गया है। लेकिन हुकूमत की तरफ से हमें कोई इमदादी कार्रवाई अभी तक नहीं मिली। सारी दुनिया इस टाइम अपनी मदद आप खुद कर रहे हैं। इस टाइम कोई मदद हमें नहीं मिली हुकूमत की तरफ से। हुकूमत की जानिब से यहाँ पर कोई भी हुकूमती नुमाइंदा अभी तक नहीं पहुँचा है अहले इलाका के मुताबिक। और जिस तरह इन्होंने बताया कि इनकी बेटी का जहेज़ भी इस घर में मौजूद है। आज वहाँ भी पानी जो है वो 2 से 3 फीट तक नीचे आ चुका है। इस तरह दरिया रावी के आसपास जो दीगर इलाके हैं उनकी सूरत हाल तकरीबन यही है। दो दो मंजिला जो घर हैं वो पानी के अंदर डूबे हुए हैं। इसके साथ साथ पंजाब के दीगर इलाकों में भी सैलाब का ख़तरा जो है वो ताहाल भी मौजूद है।